व्हाई ट्रांसफार्मर गिव्स हमिंग साउंड ट्रांसफार्मर से आवाज क्यों आती है? तो डियर स्टूडेंट हम लोग देखते हैं अक्सर कि जब भी आप ट्रांसफार्मर के सामने जाते हैं तो एक अजीब टाइप की साउंड आने लगती है जिसको लोग हमिंग साउंड कहते हैं। तो ये एक्चुअली हमिंग साउंड है क्या और उसका मेन रीजन क्या है? तो यदि हम लोग हमिंग साउंड के मेन रीजन का बात करते हैं तो उसकी जो रीजन होती है वो होती है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। तो ये मैग्नेटोस्ट्रिक्शन है क्या? तो मैग्नेट एक्चुअली हम ट्रांसफार्मर की जो कोर बनी होती है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स की बनी होती है। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जब इसमें हम लोग कोई भी करंट सप्लाई नहीं है जिसमें जो होती है डाइपोल सारी डी अलाइन रहती है और उसमें मान लेते हैं कि उसकी ओरिजिनल लेंथ एल है। तो जैसे ही हम लोग कभी इलेक्ट्रिक सप्लाई में करंट हम लोग पास करते हैं तो उसकी जो डाइपोल होती है वो अलाइन हो जाएगी, एक डायरेक्शन में अलाइन हो जाएगी। तो जिसके कारण एक स्मॉल चेंज इन डायमेंशन, स्मॉल चेंज इन लेंथ होगी। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ट्रांसफार्मर में हम लोग क्या करते हैं, एसी सप्लाई देते हैं। एसी मींस हम लोग पॉजिटिव और अल्टरनेटिंग साइकिल्स। तो यहाँ पर क्या होती है जब पॉजिटिव साइकिल देते हैं तो पॉजिटिव साइकिल में हम लोग सपोज दैट इस डायरेक्शन में हम लोग की डाइपोल अलाइन है। जब हम लोग की ओरिजिनल लेंथ से जो है कि स्मॉल जो है कि चेंज हुई है। अब जब हम लोग बात करते हैं जब 0 पे जाती है तो फिर से वो डी अलाइन हो जाती है। जब 0 पे जाएगी तो फिर से डी अलाइन हो जाएगी। अब जैसे ही फिर नेगेटिव में जाएगी तो वो अपोजिट डायरेक्शन में अलाइन हो जाएगी। तो हम लोग देख रहे हैं कि एक हाफ साइकिल में वो टू टाइम्स जो है वो अपने डायमेंशंस को चेंज कर रही है। तो यही जो डायमेंशन जो चेंज होती है इसके कारण जो होती है कोर में वाइब्रेशन होने लगती है जिसके कारण हम लोगों को हमिंग साउंड आवाज आने लगती है।